नमस्कार भैया, हम सुनील चौरसिया, आप लोगन का छोट भाई। और जे भी हमार वीडियो भैया लोग देखा तनी जा, जे भी हमार वीडियो दर्शक देखा था ओकरा के तहे दिल से प्रणाम बा, शुक्रिया बा, धन्यवाद बा। आई जा आप लोगन के आज हम बतावत तनी फाइनेंस के बारे में जानकारी। आज हम बताई बजाज फाइनेंस के बारे में जानकारी। हालांकि कौनो कंपनी से अगर आप लोग फाइनेंस कराई जा तो एकदम टाइम से किस्त जमा करी जा। अगर टाइम से किस्त जमा करल जा तो आप लोग का सिविल बहुत बेहतरीन हुई, इतना बेहतरीन कि कभी भविष्य में अगर आप लोगन के जरूरत पड़ी लोन खातिर तो कौनो बैंक देवे खातिर तैयार रही, कौनो बैंक देवे खातिर तैयार रही। और दूसरी चीज हम आज बतावत तनी बजाज के बारे में। तो बजाज के बारे में हम ये बताई कि कभी आप लोग फाइनेंस करावे के सोचा तनी जा तो आधार कार्ड लागी, पैन कार्ड लागी, बैंक पासबुक लागी। ये तीन गो चीज आप लोग जानते बनी जा। कौनो फोन कराए जब पहली बार फाइनेंस तो 40% कंपनी डाउन पेमेंट ले ले, 40% कंपनी डाउन पेमेंट ले ले। अगर सिविल तनिक बढ़िया हुई तो 30% पर भी हो जाए, 20% पर भी हो जाए। अगर बजाज से कभी फाइनेंस करौले बनी जा एकदम टाइमली जमा के लिए बन जाए तो हो सकेला 10%, 5% पर भी हो जाए। का भैया सही बोलत बानी ना? कि बजाज फाइनेंस का भैया, बजाज फाइनेंस ये करी ना, ये देखी ना, तो यूँ सब बात कही जाई कि और का आप लोगन के ध्यान देवे के चाही। जितना हमारा के जानकारी हम बतावत बानी भैया से अबे पूछल जाई, आ भैया अबे बताइए कि हाँ और का चीज ध्यान हमनी के देवे के बा। तो बजाज से जब भी आप लोग फाइनेंस कराई जा तो आधार कार्ड लेके अबे करनी जा, पैन कार्ड लेके अबे करनी जा, बैंक पासबुक लेके अबे करनी जा। अगर फोन पे चलावत नहीं जा तो डायरेक्ट फोन पे से अटैच करा ली जा, फोन पे से अटैच करा ले जा तो ऑटोमेटिक आप लोगन की खाता से कटत रही। बस आप लोगन का चिंता बस इतने रही कि टाइम से खाता में पैसा डाल देवे के बा, टाइम से पैसा खाता में डाल देवे के बा। एगो चीज और बा भैया, बजाज का नियम, आरबीआई का नियम ओके हमनी के चेंज ना कर पावे ली जा, ना हमनी की बस का बा। तो जितना हमनी के जानकारी रहेला वो चीज के हमनी के आप लोगन के बतावे नहीं जा। तो जैसे बजाज फाइनेंस भी अगर दिया तो वो 1 तारीख से 5 तारीख के बीच में कहियो काट ले। हमनी का आप लोगन के बतावे नहीं जा, बिल के पीछे लिख देनी जा कि 25 से 28 के बीच में कभी भी आप खाता में डाल दें। तो आप 25 के 28 के बीच में कभी भी खाता में डाल दें। 28 के नहीं हो पावत 29 के डाल दी, 30 के डाल दी, मान 1 तारीख के पहले खाता में डाल दें। 1 तारीख के पहले अगर खाता में डाल देता नहीं तो जो कंपनी एसीएच होला, जो कंपनी का सिस्टम होला ऑटोमेटिक कटे वाला, वो 31 तारीख के रात के ही, 1 तारीख के रात के ही, 31 तारीख के रात के ही और 30 तारीख के रात के ही से फाइनेंस करवा रहे हैं तो आपको बिल के पीछे पूरा लिख कर दिया जाता है। आप ईएमआई कटने का बजाज का 2 तारीख को है, लेकिन 4 दिन पहले, 3 दिन पहले खाता अपना मेंटेन करना पड़ता है। तो बजाज अपना ईसीएस 1 तारीख को ही, 30 तारीख को ही रात में लगा देते हैं। जी भैया लगा दे ले। और दूसरी चीज ही बा कि आप लोग कहे नहीं जा किंतु परंतु, किंतु परंतु का मतलब ही बा भैया कि आप लोग कहे नहीं जा कि हमारे तक 2 तारीख के कटेला, 2 तारीख के डल यहाँ तक काहे ना कटला सब। तो उनमें भैया किंतु परंतु वाला बीमारी हमनी के कुल ना कह पावे के कि कंपनी ये भैया काहे कटला, काहे ना कटला। तो इनमें हमनी के आप लोग दोषिया मत ठहराई जा। इनमें बाउंस अगर लागता तो इनमें आप लोगन के पे करे के पड़ी। तो हमनी के बस ये चाहल जाए कि हमनी के कस्टमर को 1 रुपया नुकसान ना होके। तू कहीं से भी आप फाइनेंस करौले होके, हम नहीं कहते कि सुनील मोबाइल से करौले होके, तू कहीं से भी XYZ कहीं से भी करौले होके। किंतु परंतु वाली समस्या तबे आई कि जब ध्यान से आप समझब नहीं। अगर ध्यान से समझ के अगर 1 तारीख से पहले खाता में मेंटेन करके रख देता नहीं तो 101% 1 तारीख से 5 तारीख के बीच में कहियो कट जाए, 1 तारीख से 5 तारीख के बीच में कहियो कट जाए। और ये जानकारी भैया बताइए। अगर आप बजाज से फाइनेंस करवा रहे हैं सबसे पहले आप डाउन पेमेंट ईएमआई समझ लें, कार्ड का बेनिफिट समझ लें। और आपको बिल के पीछे जब बताया जा रहा है कि 28 से 30 तारीख को खाता मेंटेन रखिए तो आप मेंटेन रखिए। 2 तारीख को ईएमआई खाते से कटने का डेट है। आप लोग बोलते हैं कि 2 तारीख हम पैसा डाले क्यों नहीं कटा, तो आपको बताया जाता है कि 4 दिन पहले खाते में पैसा रखिए, ऑटोमेटिक 2 तारीख को कट जाएगा। तो यही बातें हैं। और दूसरी चीज बात ये है कि जब भी आप फाइनेंस करा रहे हैं आपको डाउन पेमेंट, जो भी फाइनेंस करते हैं डाउन पेमेंट बताते हैं, किस्त बताते ही हैं। उसी समय इंश्योरेंस होता है, इंश्योरेंस के लिए भी पूछते हैं। इंश्योरेंस करा लेंगे तो उसका भी आप ही को प्रॉफिट होगा भैया, आप ही लोग के प्रॉफिट होगी, हमनी के प्रॉफिट ना हुई। टूटला फुटला में अगर टूट जाता, अगर 6 महीना के अंदर आपका मोबाइल एकदम 2 टुकड़ा हो जाए तो कंपनी अगर ना बने लायक रही तो 70% आपकी खाता में रिटर्न करी। 6 महीना से अगर ऊपर हो जाता, एकदम 2 टुकड़ा मोबाइल हो जाता तो 50% आपकी खाता में कंपनी रिटर्न करी। अगर ना बने के पीरियड में हुई तब, अब बने के पीरियड में हुई तो कंपनी आपके बना के दी। कुछ प्रोसेसिंग फीस होला, ओकर कुछ जीएसटी चार्ज होला, ऊ पे करे के पड़ी। तो ये वीडियो में यह बतावल जाता कि इंश्योरेंस आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा कराएंगे
और अपन मोबाइल के सेफ रखी जा। अगर टूट जाता फूट जाता तो इंश्योरेंस का आप लोग लाभ ले जा। अगर वीडियो अच्छा लगी तो लाइक करब, सब्सक्राइब करब। आ एगो चीज अवरी भैया, एगो चीज अवरी, आप जब भी फाइनेंस कराई जा तो बार बार कोनो दुकानदार के बार बार फोन करके कहब जा कि हमार किस्तिया आई भर द, तो कोनो दुकानदार उतना फुर्सता आता बाना भैया। आप लोग जब फोन करी जा तो दुकान पर कस्टमर रही हम तो फिर दुकानदार भर पाई। तो एगो चीज आप लोग ये ध्यान दें जा कि जब भी आप लोग फाइनेंस कराई जा तो ओके बढ़िया समझ लीजिए कि भैया केंगने पड़ी केंगने जमा हुई। अगर खाते से अगर कटे वाला बा तो ऑटोमेटिक आप लोग खाते से कटे दें जा। अब पहले बिल के पीछे ध्यान से पढ़ी जा कि बिल के पीछे लिखल का बा। बिल के पीछे हमनी के ऐसे अगर फाइनेंस होला तो लिख देनी जा कि आप अपने खाते में बैलेंस रख दें, आपके खाते से कट जाएगा। अगर कोनो कारणवश नेटवर्क के कारणवश या मैं OTP ना आइला के कारणवश अगर ना हो पावेला तो इहो लिख देनी जा कि दुकान पर ला के जमा कर दें, और नहीं तो एक बार आके जमा करके समझ ली कि मैंने जमा होला। बजाज का ये बाटे कि बजाज ऐप से जमा होला। कोशिश करत नहीं कि हम वह चीज़ आप लोगन के दिखा दी। अगर बजाज से फाइनेंस कराई जा तो वही में बजाज एगो एप्लीकेशन होला, बजाज ऐप, वही से आप लोग टाइम से पहले अगर किस्त भरत नहीं जा, अगर खुद भरत नहीं जा, अगर खुद भरत नहीं जा तो एक हफ्ता पहले आप लोगन के भरे के पड़े। अगर खुद भरत नहीं जा तो 1 तारीख के भरा जा तबो बाउंस लग जाए, 2 तारीख के भरा जा तबो बाउंस लग जाए। आप लोग इतनी ध्यान दें जा कि अगर खुद भरे के बाद अपने खुद पे करे के बाद तो 25, 24, 26 आप लोग पे कर दीजिए। अगर ऑटोमेटिक कटवावे के बाद ऑटोमेटिक आप लोगन के खाता से कटे वाला भइल बा तो सबसे बढ़िया भैया कि आपके लगे जब भी पैसा होके माने 25 से लेके 30 के बीच में भगवान तरफ की आप लोगन के लगे हमेशा पैसा रहे। हम ये ऊपर वाला से दुआ करी ना कि जे भी हमार दर्शक बा, हमार वीडियो देखे वाला बा, चाहे हमके चाहे वाला बा चाहे नहीं के चाहे वाला, हम चाही ना कि सारे लोगन के पास इतना पैसा होके कि केहू के कोनो परेशानी ना होके। वो हिंदू होके, मुसलमान होके, सिख होके, ईसाई होके, कोनो जात बिरादर होके, मतलब उसे नहीं के हमनी का भाई भाई है जा। तो बस हम ये कही ना कि सबकी लगे पैसा होके टाइम से अगर खाता में पैसा रख दे तो भविष्य बहुत लाजवाब रही। कंपनी भी आपके बार बार कही कि भैया लोन लेला, भैया लोन लेला, आप कहब कि नहीं हमके ना चाहिए। आ कभी आवश्यकता पड़ी तुरंत कहब कि हाँ चाहिए, आपका पैसा तुरंत आ जाई। बजाज ऑफिस पर आप लोग जाइए जा, ज्यादा फोन पर केहू अगर OTP मांगे तो ओकरा के मत दीजिए। हम ये कहब तो आप लोगन के जब भी पैसा की आवश्यकता पड़ी टाइम से अगर जमा करब जा तो बजाज ऑफिस पर, अपनी नजदीकी बजाज ऑफिस पर, हम ही नहीं कहते कि आप लोग खाली नगरा का बनी जा। जे भी वीडियो देखा था बलिया, बनारस, इलाहाबाद, बम्बई कहीं तो अपनी नजदीकी बजाज ऑफिस पर जाई जा, पूजे आप लोग कहीं जा कि हाँ फोन आवत रहा भैया हमके लोन चाहिए, ओकरा के समझी जा, ओकरा के ले जा, टाइमली फिर भरी जा। तो हमारे वीडियो अगर अच्छा लागल तो लाइक करब, सब्सक्राइब करब, कमेंट करके बताइए कि कहाँ से काम स्टेप बा। धन्यवाद, नमस्कार।